नमस्कार, मेरा नाम पृथ्वी डावर है। आइए कफ एंड कोल्ड की आपको रंगों से कैसे उपचार करेंगे। हम -45 बताए हुए स्थान पे ग्रीन कलर से लिखेंगे और -55 पीले रंग से हाथ के पीछे वाले हिस्से में लिखेंगे। तो हम कफ एंड कोल्ड में उपचार लाभ लेंगे। यदि हम नाखून दोनों राइट साइड का हाथ के ऊपर इंडेक्स फिंगर और स्मॉल फिंगर पे रेड या व्हाइटनर टाइपिंग वाला वह लेके लगा देंगे तो हमें खांसी में बहुत आराम आ जाएगा। या हम दोनों लाल रंग लगा के रखेंगे बताए हुए स्थान पे तो इसका लाभ ले सकते हैं। अगर हमें यह अच्छा लगे तो शेयर कीजिए और किताब ऑनलाइन अवेलेबल है। धन्यवाद।